नमस्कार दोस्तों, क्या आपके डोर से भी आवाज़ आती है? इसका क्या मतलब होता है वास्तु के हिसाब से? अगर मैं डोर खोलते ही आवाज़ आने लगे या आपका डोर खुलते ही आवाज़ करता है तो ये एक फाइनेंशियल लॉस का साइन माना जाता है। बस आपको एक सिंपल सा काम करना है, जो उसकी हिंजेस होती है उसमें ऑयल डालिए और डोर स्मूथ करवाइए। ये छोटा सा उपाय आपकी लाइफ में बड़ा रिजल्ट ला सकता है। तो ऐसे ही और वास्तु टिप्स के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें। थैंक यू।